अभी ये अनार का है कि इस पे अनार ही लगेंगे, अमरूद थोड़ी लगेंगे। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ ठीक ठाक होंगे। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस टाइम सुबह के 6 बज रहे हैं और अभी मैं सुबह के उठा हूँ, नमाज वगैरह पढ़ गया और गाड़ी काफ़ी गंदी हो रही थी तो मैंने कहा गाड़ी वाश कर लेते हैं। इस टाइम है अभी सुबह सुबह का टाइम, सुकून से गाड़ी वाश करते हैं और ये पानी वगैरह भी देना है पौधों को, तो पानी भी देते हैं। ये जो आप देख रहे हैं पौधा, ये अमरूद का, और ये भी अमरूद का। और ये अनार का, अनार लगते हैं तो भी ये अनार का है कि इस पे अनार ही लगेंगे, अमरूद थोड़ी लगेंगे। ये भी अमरूद का। ये मोती का फूल है, ये जब बारिश होती है ना इसमें बहुत ही प्यारे मोती का फूल लगते हैं। ये देख सकते हैं अभी भी लगे हैं। ये जो है ये गुलाब का, जब भी लगाया ही है तो गुलाब के फूल होंगे। ये किस चीज़ का पता है? तो बात सही है। ये नींबू के लेमन लगते हैं, लेमन। ये बैठने के लिए जगह तो भी साफ कर लेते हैं। ये भी मोती के फूल है, वो गुलाब का फूल लगा हुआ है। और अब इसके इधर फोटो को अब तक लगता है। पानी वगैरह लगा दिया सारा। तो ये हमारे घर का गार्डन है, ये बैठने के लिए जगह बनाई है। जब मौसम अच्छा हो तो इधर बैठ के चाय वगैरह पीते हैं। बस गाड़ी भी हो गई है वॉश, आपको दिखाते हैं इसके सिनेमैटिक।
यहाँ पे गाड़ी को वॉश किया था, फिर गाड़ी उधर खड़ी करके ना खुश्क वगैरह किया, और ये गराज भी फिर साफ़ किया सारा। और इस टाइम सुबह के 8 बज रहे हैं। ये माशाल्लाह चमक गई है गाड़ी। Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. गाड़ी माशाल्लाह चमक गई है, देख सकते हैं आप। गाड़ी वगैरह वॉश कर लिया और पानी वगैरह भी लगा दिया, और सुबह के 8 बज रहे हैं और मैंने भी नहा धो लिया, क्योंकि गाड़ी धोते आपको पता बहुत ही पसीना आता है, और कपड़े भी काफ़ी गंदे हो गए क्योंकि कीचड़ वगैरह काफ़ी लगा हुआ था गाड़ी पे। तो फिर गाड़ी वॉश की अच्छी तरह, और फिर मैंने भी नहा लिया और गाड़ी ने भी नहा लिया। आई होप ये वॉश वाली वीडियो आपको पसंद आई होगी। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें। अल्लाह हाफिज़। Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must come. हाँ जी, गाड़ी वॉश की और देखिए बारिश कितनी तेज़ शुरू हो गई है। बहुत तेज़ बारिश हो रही है इस टाइम, और नहाने का दिल कर रहा है, लेकिन मेरी थोड़ी तबीयत ऐसे ही है धूप, तो मैं नहा भी नहीं सकता, नहीं तो फिर ज़्यादा तबीयत ख़राब हो जाएगी। देखिए लोग नहा रहे हैं बारिश में, बारिश भी बहुत हुएगा। तो मैं ब्लॉग एंड करता हूँ, फिर मैं शुरू कर लेता हूँ। आई होप आज का ब्लॉग मेरा आपको पसंद आया होगा। I am conflicted, watching where I step still.